आपके पास सिर्फ 4 मिनट बचे हैं। कबीर, मैं आपको बता दूं कि तान्या अभी भी आप लोगों से इस रेस में आगे है। तो ये रेस जीतने के चांसेस अभी भी तान्या के ही ज्यादा है। क्यों तान्या? अम्मी, अब हमें देख रही हैं। देखिए अम्मी, हम लड़ रहे हैं, आखिरी दम तक हम हार नहीं मानेंगे। बस हो गया, बंद करो ये लैपटॉप। पर हम यहाँ क्यों इज्जत पकड़ के बैठी हैं? सुना ना डॉक्टर ने क्या कहा, आपकी आपकी तबीयत बहुत नाजुक है और अब फिर भी कबीर कबीर। इज्जत छोड़िए अम्मी, अल्लाह करे कबीर कंपटीशन हार जाए तब ये सिलसिला खत्म होगा। बस हो गया अम्मी, बंद कीजिए। नहीं जीनत, नहीं कबीर हारे या जीते हमें कबीर को देखना है। जीनत, हमें कबीर को देखना। अशहद अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। तू चाहे तो क्या नहीं हो सकता है अल्लाह। कबीर ने बड़ी मेहनत से यहाँ तक का सफर तय किया है, उसे मायूस मत होने देना। तुझे तेरे महबूब का वास्ता। ज़ारा साहिबा से बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम अब्बा। वालेकुम अस्सलाम बेटा ज़ारा। तुम इतनी बड़ी मुसीबत में फंसी हुई हो और कबीर मियां अपने कामों में मसरूफ हैं। अब्बा, कबीर की कोई गलती नहीं है, हमने बल्कि उसे अकेला छोड़ दिया। पता नहीं सब कैसे क्या कर रहा होगा वो। आप सुनिए ना अब्बा, हमारे जल्दी से डॉक्यूमेंट भेज दीजिए ना, हम यहाँ से जल्दी से रिहा हों और उसके बाद कबीर के पास जाएं और उसका हौसला बढ़ाएं। बेटा जारा, तुम्हारे सर पर मुसीबत का पहाड़ टूटा है। तुम पुलिस स्टेशन में गिरफ्तार होकर बैठी हो और अभी भी तुम्हें कबीर मियां का ख्याल है। आपके डॉक्यूमेंट्स भेजते हैं, अगर जल्द से जल्द आपकी जमानत नहीं हुई ना तो हम मुंबई आ जाएंगे और उन सब लोगों की जिन्होंने आपको मुसीबत में डाला है और कबीर मियां की भी खबर लेंगे आकर के। नहीं अब्बा, आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं होगा, आप इतना परेशान मत होइए। डॉक्यूमेंट्स आ गए। ज़ारा साहिबा के डॉक्यूमेंट्स मिल गए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कोशिश करेंगे कि आज के आज जमानत हो जाए। आप प्लीज़ परेशान ना। जी शुक्रिया। खैर हजरत, आपने अपना नाम क्या बताया?
زین عبداللہ نام ہے ہمارا. اللہ حافظ رکھتے. اللہ حافظ. اللہ جانے کبیر میاں کو اس بارے میں پتا بھی ہے یا نہیں. ہو سکتا ہے ایسی کوئی بات ہو جس سے ہم واقف نہ ہوں. آپ فکر نہ کریں, سب ٹھیک ہوگا. ہیلو جی, آپ کو آنا ہوگا اور جلدی آنا ہوگا. جی بہت ضروری ہے. شکریہ. ملاٹ, یہ ہے زارا صدیقی کے ڈاکیومنٹس اور ہم ہیں اس کے وکیل. ہمیں ان کی پیروی کرانی ہے. دراصل زارا صدیقی ایک بہت ہی مشہور اور عزت دار پریوار سے تعلقات رکھتی ہے. وہ ممبئی اپنے دوست کی ہیلپ کرنے کے لیے آئی تھی, پر کیا ہے کچھ غلط لوگوں نے انہیں پھنسا دیا اور پھر آپ کے سامنے کھڑے ہونے کی ان کی نوبت آ گئی. لیکن یہ زارا صدیقی لکھنؤ سے ممبئی کسی کبیر احمد کے ساتھ آئی. جی. یہ کبیر احمد کہاں ہے؟ چچا صاحب وہ ابھی آپ کے سامنے پریزنٹ نہیں ہو سکتے. ویسے میرے ایک بھائی جان ہیں جو محمد علی روڈ پہ ہی رہتے ہیں. آپ کو اس علاقے کی جو بھی جانکاری چاہیے جہاں ملنا ہے تو آپ بے جھجک ان سے بتا سکتے ہو. آپ کسی سے پوچھئے کہ بڑی مسجد کہاں پر ہے, آپ وہاں پر آ جائیے, اس کے آگے ہم بتاتے ہیں. سب کوئی بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلے گا, سب کی اچھی طرح سے تلاشی لے لو. ہم نے کیا کیا ہے؟ لے کر چلو اسے. ارے لیکن آپ ہمیں کیوں لے جائیں گے؟ تمہیں جو بتانا ہے پولیس اسٹیشن چل کر بتانا. السلام علیکم بنے مامو. وعلیکم السلام. زارا صدیقی, سلمہ کی بیٹی. تو جج صاحب, یہ لڑکی اپنے علاقے کی شاہ رخ خان, بچہ بچہ جانتا ہے انہیں لکھنؤ میں. ایسی شخصیت کو اگر ہم جیل میں رکھیں گے نا تو آپ بتائیے ہمارا سسٹم اوپر والے کو کیسے منہ دکھائے گا. زین صاحب, ضمانت تو ہم دے دیں گے لیکن آپ کو ضمانت کے 5 لاکھ جمع کرانے ہوں گے. ٹھیک ہے, ہم وہ بھی جمع کرا دیں گے. تھینک یو. مبارک ہو, اللہ نے آپ کی نہیں نہیں اللہ نے ہماری سن لی. ارے آپ کی ضمانت ہو گئی ہے, اب جلدی پولیس اسٹیشن سے باہر چلیے, نہیں تو شرکے صاحب کا موڈ بدل گیا نا تو پھر سے آپ کو اندر ڈال دیں گے. اور سنیے, آپ کو وہ کوکنگ کمپٹیشن کی جگہ میں چھوڑ دیتا ہوں. چلیے. زین صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولیں گے. اور آپ نے جو ہماری ضمانت کروائی اور اس کے لیے جو آپ کے 5 لاکھ روپے لگے ہیں وہ انشاءاللہ ہم بہت جلدی لوٹا دیں گے. شکریہ. اللہ حافظ. قاضی صاحب, ایک خوشخبری ہے آپ کے لیے. آپ کے بیٹی کی ضمانت ہو چکی ہے اور اسے صحیح سلامت میں نے کوکنگ کمپٹیشن کی جگہ پر لا کر بھی چھوڑ دی. آپ کا بہت بہت شکریہ جناب, بہت بہت شکریہ. ضمانت ہو گئی زارا کی. اللہ آپ کو بہت ساری ترقی دے, بہت خوشیاں دے, بہت کامیابی بخشے. اور ہاں, زارا کی ضمانت پر جو بھی آپ کے پیسے خرچ ہوئے ہیں, جو بھی رقم خرچ ہوئی ہے, وہ ہم آپ کو جلد ہی لوٹا دیں گے. ہاں ہاں, ہم جانتے ہیں ہمارے پیسے کہیں نہیں جا رہے. فی الحال آپ نے ہمیں اتنی قیمتی دعائیں جو دیا نا, اس کے لیے شکریہ.
अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। वैसे काजी साहब, हमने अभी रुखसार को बुलाया है यहाँ पे। रुखसार को? हाँ, वो पता तो चले कि आयशा बहन को आखिर हुआ क्या है। इसमें रुखसार को बुलाने की क्या जरूरत है बेगम? बीमार के घर देखने जाया जाता है, ना कि उसकी खबर घर में मंगवाई जाती है। हम अभी नहीं जाना चाहते आयशा बहन के पास। हम चाहते हैं कि कोई अच्छी खबर लेके जाए, हमारे बच्चे आ जाए और हम जैसा सोच है ना, बिल्कुल वैसा हो जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा काजी साहब। हमारा आपको एक मशवरा है बेगम, ज्यादा ख्वाब देखना बंद कीजिए। जब ख्वाब टूटते हैं ना तो बहुत तकलीफ देते हैं। ख्वाब नहीं, उम्मीद है ये, और उम्मीद पे तो दुनिया कायम है ना। हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे खुश रहें, एक साथ रहें, और जब वो लौट के वापस आए ना तो वो कहें आके हमसे कि अम्मा, हम एक साथ अपनी नई जिंदगी फिर से शुरू करना चाहते हैं। और यही अच्छी खबर हम आयशा बहन के पास लेके जाना चाहते हैं, और उनको जब ये खबर बताएंगे ना, वो देखेगा ही उनकी सेहत कैसे दुरुस्त हो जाएगी। ओह, तो जो उम्मीद उस बुढ़िया को थी, वही उम्मीद इस बुढ़िया को भी है। उसे तो हमने अस्पताल पहुंचा दिया, अब इसका क्या करें? इस बुढ़िया की उम्मीद भी तोड़नी होगी, ऐसे कि दोबारा कभी ऐसा ख्वाब देखे ही नहीं। अरे रुखसार बेटा, वहां क्यों खड़ी हो? अंदर आओ ना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बेटा। कुछ तान्या, आज आपने तो हम सबको हैरत में ही डाल दिया। जहां ये दोनों कंटेस्टेंट अपनी चीजों में उलझे हुए दिखाई दिए, वहीं आप दूसरी ओर एकदम सुलझी हुई अपना काम करती हुई नजर आई। बहुत खूब तान्या, अब डिश कैसी बनी है ये तो टेस्ट करके ही पता चलेगा। और अब लखनऊ की शान कबीर भाईजान, आज कुदरत ने आप पर बड़े सितम ढाए। पहले आपकी आइसक्रीम गिर गई, उसके बाद आपने दोबारा आइसक्रीम जमाई और वो ज्यादा हार्ड जम गई। आप चाहते तो लिक्विड नाइट्रोजन का इस्तेमाल करके अपनी आइसक्रीम को ट्रे से निकाल सकते थे, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। आपने ट्रे को कढ़ाई पर रख दिया। ऐसा क्यों? जैसे आप सब जानते हैं, उस वक्त हम सब बहुत घबराए हुए थे। हमारे पास शायद 2 से 4 मिनट से ज्यादा नहीं था, और हमारा मानना है कि उस दरमियान कोई भी इंसान अपने जहन को काबू में ही नहीं ला पाता। तो ये लिक्विड नाइट्रोजन हैंडल करना हमारे बस की बात नहीं होती सर उस दरमियान। तो हमने सोचा कि क्यों ना एक और तरकीब अपनाएं। असल में ना सर, हमारी अम्मी ये तरकीब इस्तेमाल करती हैं घी पिघलाने के लिए। चलिए देखते हैं कि ये तरकीब आपके कितने काम आती है। पहले राउंड से अभी तक आपकी प्रेजेंटेशन में काफी सुधार आया है, लेकिन इतना बड़ा मुकाबला आप सिर्फ प्रेजेंटेशन के बेसिस पे आप आगे नहीं जा सकते। तो लेट्स सी। तो बारी है रिजल्ट्स की, देखते हैं किसने कितना बड़ा दाव खेला है। अभय जगत, आपने अपनी डिश बर्बाद कर दी, और वो आपने खुद किया। अगर आप अपना दिमाग थोड़ा भी ठिकाने पे रखते ना तो आज ये कॉम्पिटिशन आप जीत जाते। आप लिक्विड नाइट्रोजन का ठीक इस्तेमाल नहीं कर सके, जिसकी वजह से आप आज
इस मुकाबले से बाहर हो गए। लेकिन अबे निराश होने की जरूरत नहीं है, वो कहते हैं ना कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, और आपने कोशिश तो की। तान्या आपकी डिश ना बहुत बहुत अच्छी बनी। थैंक यू सर। कबीर साहब आपने सही क्वांटिटी में लिक्विड नाइट्रोजन का यूज किया और आइसक्रीम को दोबारा जमा लिया, बहुत खूब कबीर। बट टेस्ट कबीर साहब वेरी गुड, आपने समय रहते हुए ही अपना डिश संभाल लिया और ये एक मंजे हुए शेफ की निशानी होती है। लेट्स सी आपको कितने पॉइंट्स मिलने चाहिए। इसी के साथ अभय जगत को मिले हैं 30 में से 0 अंक, और वो सीधा सीधा इस कॉम्पिटिशन से डिस्क्वालीफाई होते हैं। तान्या आज आपको मिले हैं 30 में से 27 पॉइंट। इससे ज्यादा और किसी को क्या पॉइंट मिल सकते हैं। कबीर अम्मी के पास जाना होगा, मैं काम था सर उनको कुछ। चले जाना लेकिन जाते जाते अपने लिए और अपनी अम्मी के लिए जीत की ट्रॉफी तो लेते जाओ। मतलब कबीर अहमद आपको मिलते हैं 30 में से 29 पॉइंट। जी हां सबसे लजीज खाना के फाइनल कंपटीशन में आज के हमारे विनर हैं मिस्टर कबीर अहमद। आपकी डिश बहुत अच्छी थी, नियर परफेक्ट, मेरी रेसिपी की ट्रू कॉपी। लेकिन जो एक्स फैक्टर कबीर की डिश में था वो आपकी डिश में थोड़ा सा मिसिंग था। और जीतने के लिए एक्स फैक्टर की जरूरत होती है। कबीर के गुलाब जामुन का जायका और कबीर की आइसक्रीम का जायका आपके जायके से थोड़ा सा बेहतर था, और शायद
इसी एक्स्ट्रा एज को हम एक्स फैक्टर कहते हैं, एंड दैट्स द ओनली रीजन दैट कबीर इज द विनर.